गुड मॉर्निंग गाइस, आई होप यू हैविंग अ ग्रेट डे। तो भाई आज अपना है चेस्ट एंड बैक, ठीक है। तो है कैसा लगेगा आज, उस दिन वाला फील ले लें। आज आपको दिखाता हूँ तगड़ा वाला वर्कआउट, ठीक है। और अब बनाएंगे तगड़ी वाली बॉडी। देखते हैं आज देखते हैं ये कितना वेट उठाता है। आज बहुत दिनों से ना गोली दिए जा रहा है ये, बस साला बीच में छोड़ करके भाग जाता है। अब मैं इसके लूँगा आज। इसने उस दिन मेरे को बोला था ना तू ढंग से नहीं करवाता, आज इसको बताता हूँ कैसे होता है ढंग से। चलो यार इसको वर्कआउट दिखाते हैं। चल चल चल, जिधर निकलता निकाल। वन, सीधा ऊपर आना, ऊपर आके सीधे प्रेस कर। टू, चल चल चल, बहुत लाइट है। थ्री, तीन और निकाल ले। चल चल, अभी और स्ट्रॉन्ग बनना है। चल, हाँ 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 हाँ, यही चाहिए यही चाहिए। चल, स्लो, साले पोजीशन ही खराब कर रहा है।
ओए इस भाई को कभी दिखता ही नहीं मैं टाइम पे। अब इसको बुलाओ जोर से। है भाई आ गए और महाराज नहीं यार पतला टायर मैं नहीं चलाऊंगा मैं बदलने के बाद चलाऊंगा। चले समझ ही नहीं रहा तो क्या करूं। मेरा दिल्ली मानता ना मेरा दिल्ली मानता भाई, बात 150 की नहीं है। भाई साहब का होश उड़ते हुए। तो बाला ज्यादा सफेद क्यों लग रहे हैं? इसमें तो ज्यादा एग्जॉस्ट हो गया भाई थोड़ी सी देर में। बाइक का काम करवाना है, पता नहीं किसका काम करवाना है। ओह समझ में नहीं आ रहा। देखो यार क्या हो रहा है। बुलेट तो ऐसे लटकी हुई है जैसे पता नहीं क्या है। ओ भाई ना टायर के पहली बार देख रहा हूँ भाई। ये घबरा इतना आ रहा है हर चीज़ में। करवाने आया पता नहीं क्या करवा रहा है। क्या हो गया भाई? हैं? तुझे भी वीडियो देखेगा ना कल, तू मुझे गालियाँ देगा। वो कल पता चलेगा तेरे को। नहीं सच्ची रेडी रही हो ठीक है। अब ये लेगी ट्रांसफॉर्मेशन। अब कैसा लग रहा है टायर भाई? हैं? क्या बोल रहा? गजब शादी हमारे सफेद बुड्ढे के कान दर्द हो गया यार। चलो बढ़िया है भाई। अब तेरी बाइक भी डिफरेंट हो गई नॉर्मल से। तो बाइक इंस्टॉलेशन। अब हम पी रहे हैं ये क्या बोलते हैं इसको? अबे बोलते क्या है? भैरवनाथ का प्रसाद बादाम शेक। सेलिब्रेशन ऑफ न्यू व्हील्स। लेट मी शो।